Today I'm going to revise topic revolt of 9-10-17 Feb and revolt of 9-10-17 October. You have done causes, impacts of revolt of 1905. Three revolts in this chapter you have to learn. First, you have done causes and impacts of 1905. Only few students, I think those who were not attentive in the class, they were unable to do these answers in the test. Revolt of 1905 causes. So, unke itne achhe marks nahi aaye. Theek hai? Now, please listen both the revolts 1917 Feb and 1917 October. First of all, I will revise revolt of 1905 again because few students got poor marks in this test. For them, I'm going to revise revolt of 1905 again. So, autocratic rule first. Second, poor condition of workers. You have to explain all. Then, spread of socialism, Russo, Japanese war, and bloody Sunday. You have to explain all. इनको explain करना था. कुछ बच्चों ने simple simple points लिखे. अगर simple points लिखते हैं तो वो पता है कैसे होते हैं. Now listen carefully how to write simple points. क्योंकि कईयों को explain नहीं आए तो उन्होंने simple points. उन्होंने इन्हीं को ही simple points ऐसे इतने इतने लिख दिए. No, ऐसे नहीं होता. आपको तब लिखना चाहिए था. If you frame points, तो आपको ऐसे points बनाने चाहिए थे. In Russia, पहले तो आप लिखते Russia was backward country under Tsar. There was no development. Industrial revolution came late in Russia. And फिर आपको बताना चाहिए था in Russia, condition of workers was very poor. Their working hours were more, wages were less. फिर आपको लिखना चाहिए था socialism was spreading in Europe. And it came to Russia also. And then in 1904, there was Russo-Japanese war. In this war, Russia got defeated from Japan. Japan was a small country, whereas Russia was a big country. So Russia got defeated from Japan, and this was against the prestige of Russia. फिर आपको ये लिखना चाहिए था. फिर आप एंड में लिखते कि इमीडिएट कॉज ऑफ दिस रिवोल्ट वाज ब्लडी संडे एज पीपल वर गोइंग टू विंटर पैलेस एंड ज़ार ऑर्डर टू फायर ऑन दीज प्रोटेस्टिंग वर्कर्स. मैनी पीपल लॉस्ट देयर लाइफ. वैसे तो आपको बताना है 100 वर्कर्स लॉस्ट देयर लाइफ एंड 300 वर्कर्स गॉट इंजर्ड. सो दिस इंसिडेंट इन रशियन हिस्ट्री केम टू बी नोन एज ब्लडी संडे. तो आपको ये रिवोल्ट के कॉजेज अगर आप सिंपल लिखते हो तो इन दिस वे यू कैन राइट. देयर वाज ऑटोक्रेटिक रूल. पीपल वर नॉट सेटिस्फाइड बाय दिस रूल. ओनली रिच वर कंसल्टेड फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क. बस ऐसे पॉइंट्स बनाते. अब इसी के अगर आपको आ जाते हैं इम्पैक्ट्स, तो आपको बताना है इम्पैक्ट्स में क्या क्या होता है अगर रिवोल्ट होता है. देयर वर स्ट्राइक्स इन होल रशिया. स्कूल कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज वर क्लोज्ड. इंडस्ट्रीज बंद थी वहां पे. People came on the roads, people turned violent, there was violence. So people demanded to create Duma. Duma, Russian parliament. So Tsar wanted to maintain peace and that's why he agreed to create Duma. Usne Duma create kar di, but he was not in the parliamentary form of government because his power got reduced. And he didn't want the reduction of his, so that's why he suspended Duma again after 75 days. And this revolt became the dress rehearsal for other two revolts. Ye revolt ek dress rehearsal banke reh gaya for other two revolts. Itna aap test mein kal kar chuke ho. Ek aapne ye bhi topic kiya tha. How First World War held responsible for the unpopularity of Tsar. First World War के कारण Tsar की unpopularity कैसे हुई. तो इसमें आपको बताना था कि Russia was not in condition to take part in war, but Tsar participated and Russia had no modern weapons. It was backward country.
नेक्स्ट देयर वाज नो आर्मी इन रशिया. जार फॉलोड फोर्स रिक्रूटमेंट, उसने फोर्स रिक्रूटमेंट फॉलो की, फोर्स पीजेंट्स एंड वर्कर्स टू ज्वाइन रशियन आर्मी एंड दे डिडंट नो हाउ टू फाइट वार. वो तो पीजेंट्स एंड वर्कर्स थे. सो मैनी पीपल लॉस्ट देयर लाइव्स, मैनी बिकेम रिफ्यूजीज, मैनी गॉट इंजर्ड. देयर वॉज शॉर्टेज ऑफ फूड ग्रेन्स इन रशिया ड्यूरिंग द फर्स्ट वर्ल्ड वार बिकॉज पीजेंट्स वेंट टू फाइट वार एंड ओनली फ्यू फूड ग्रेन्स वर ग्रोन इन रशिया एंड दे वर सेंट टू फीड रशियन आर्मी नॉट टू द पीपल. दे वर नॉट सप्लाइड टू द पीपल. इन रशिया इंडस्ट्रीज शट डाउन ड्यूरिंग द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर बिकॉज वर्कर्स वेंट टू फाइट वॉर. सो फॉरनर्स स्टॉप्ड इन्वेस्टिंग मनी इन रशिया बिकॉज इंडस्ट्रीज मोस्टली वर सेट अप बाय फॉरनर्स and they stopped investment, doing investment in Russia. So, कहीं ना कहीं आप बता सकते हो in Russia development जो थी that was stopped and people held Tsar responsible for all these and he became unpopular. तो इसीलिए first world war में वो unpopular हो गया. ठीक. Next is आपको आ जाए revolt of 1917 Feb. तो few points are same. Poor condition of workers. ऑटोक्रेटिक स्प्रेडो सोशलिज्म. थ्री पॉइंट्स आर सेम. फोर्थ यहाँ पे एक नया ऐड हो गया, फर्स्ट वर्ल्ड वार. फर्स्ट वर्ल्ड वार आप यहाँ पे शॉर्ट करके लिखोगे, ठीक है. फिर आप लिखोगे इन रशिया देयर वाज स्ट्राइक इन फैक्ट्रीज, वन वुमेन वर्कर वाज डिसमिस्ड फ्रॉम हर जॉब एंड इन हर फेवर देयर वर स्ट्राइक्स इन 50 फैक्ट्रीज ऑफ रशिया. तो वर्कर्स केम आउट ऑफ देयर एरियाज, क्रॉस्ड रिवर नेवा एंड रीच्ड टू द एरिया ऑफ द ऑफिशियल्स, रशियन ऑफिशियल्स. दे अटैक्ड देयर हाउसेस. ज़ार सेंट आर्मी, ज़ार ने फिर आर्मी भेज दी एंड दिस टाइम सोल्जर्स, फ्यू सोल्जर्स ज्वाइंड देयर हैंड्स विद, किसके साथ हैंड ज्वाइन किए, स्ट्राइकिंग वर्कर्स. दिस टाइम फ्यू सोल्जर्स ज्वाइंड देयर हैंड्स विद स्ट्राइकिंग वर्कर्स एंड नेक्स्ट डे दे वेंट टू सी ज़ार इन विंटर पैलेस, एडवाइज्ड हिम टू गिव अप हिज थ्रोन. ज़ार गिव अप हिज थ्रोन एंड विद दिस ऑटोक्रेटिक रूल इन रशिया केम टू एन एंड. And first provincial government was set up in Russia under Kerensky. Kerensky किसका supporter था? He was in those days he was leader of Mensheviks and he was supporter of Tsar. कहीं ना कहीं वो Tsar का ही supporter था. तो Kerensky's government became unpopular in its beginning. अभी तो ये आया ही आते ही unpopular हो गया. तो यहाँ पे question आ जाना, why Kerensky's government failed? ऐसी क्या बात हुई कि इसकी गवर्नमेंट ही फेल हो गई? What happened? उन दिनों रशियंस की मेन डिमांड क्या थी? They wanted to come out of the first world war. तो उनको था कि ऐसा लीडर आए जो हमें फर्स्ट वर्ल्ड वार से बाहर करे. बट Kerensky didn't took Russians out of the first. उसने तो रशिया को फर्स्ट वर्ल्ड वार से बाहर ही नहीं किया. एंड ही डिडंट गिव राइट्स टू नॉन रशियंस. फॉर एग्जाम्पल जदीदीस्ट और फिर आप कह सकते हो मुस्लिम, दे वर नॉट गिवन राइट्स. बुद्धिस्ट, इनको राइट्स नहीं मिले थे. For them, Russia became prison of nation. They were not allowed to follow their culture and to speak their language. And Kerensky did nothing for the development of Russia. उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया था. On the other hand, एक ये भी तो reason बना उसकी unpopularity का. Lenin was becoming popular. ये भी तो एक reason बना. दूसरी तरफ से कौन popular होता जा रहा था? Lenin. Because Lenin made great promises with the people of रशिया. तो पीपल टर्न टूवर्ड्स लेनिन एंड Kerensky's गवर्नमेंट फेल. अब आपको आए कि लेनिन था कहाँ पे? जब लेनिन ही पॉपुलर हो रहा था तो वेयर वॉज लेनिन? ही वर एक्साइल्ड टू स्विट्जरलैंड ड्यूरिंग द रिवोल्ट ऑफ 1917 फेब. फेब में उसे देश निकाला, कहते ना दे दिया. तो ही वॉज सेंट टू एन एक्साइल. ही वॉज इन स्विट्जरलैंड
एंड ही केम टू रशिया इन अप्रैल मंथ. फेब के बाद वो कब आया? एंड ही इशूड अप्रैल थीसिस या फिर लेनिन थीसिस. इन हिज थीसिस ही मेड प्रॉमिसेस विद द पीपल ऑफ रशिया. थ्री प्रॉमिसेस थे. कौन कौन से प्रॉमिसेस थे? फर्स्ट, इफ ही वुड कम इन पावर. उसने कहा इफ ही वुड कम इन पावर ही वुड टुक रशिया आउट ऑफ द फर्स्ट. उसने कहा कि अगर मैं पावर में आऊंगा तो मैं रशिया को कहां से बाहर निकाल दूंगा? फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, फर्स्ट प्रॉमिस उसका. सेकंड, ही वुड नेशनलाइज द बैंक्स. ही वुड रीडिस्ट्रीब्यूट लैंड अमंग पुअर पुअर पीजेंट्स. तो ये प्रोमिसेस लेनिन के लोगों को अच्छे लगे. पीपल बिकेम फॉलोअर्स ऑफ लेनिन. अब देयर वाज रिवोल्ट ऑफ 1917 अक्टूबर. क्योंकि लेनिन पॉपुलर हो रहा था, क्रेंसकी क्या हो रहा था, तो दोनों में क्या हुए? क्लैशेस. अब आपने लिखना है देयर वर क्लैशेस बिटवीन प्रोविंशियल गवर्नमेंट एंड बोल्शेविक्स. प्रोविंशियल गवर्नमेंट एंड बोल्शेविक्स. प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने अब बताओ कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने क्या किया जब ये क्लैशेस हुए, तो उन्होंने किनके किनको अरेस्ट करना शुरू किया? क्योंकि वो लोग तो पावर में थे बोल्शेविक लीडर्स को. दे स्टार्टेड अरेस्टिंग बोल्शेविक्स. अब बोल्शेविक्स ने क्या किया? सबसे पहले एक पार्टी बनाई, दैट वाज नोन एज रेवोल्यूशनरी पार्टी. अंडर किसके अंडर बनी? लियोन ट्रॉटस्की के अंडर बनी रेवोल्यूशनरी पार्टी. अब इन्होंने एक डिक्लेरेशन की, दे डिक्लेयर्ड दैट दे वुड अटैक, बट डेट वाज कैप्ट. तो ये चीज सीक्रेट रखी ना, कभी भी अटैक करेंगे. लगे रहो आप सोचने में कब अटैक कर देंगे, आप प्रोडक्शन में लगे रहो, हम अपना बताएंगे ही नहीं. तो डेट वॉज केप्ट सीक्रेट. तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट अटैक्ड द टू न्यूज़पेपर बिल्डिंग्स ऑफ बोल्शेविक्स. उन्होंने इनकी न्यूज़पेपर बिल्डिंग्स पे अटैक करवाए. तो इस वजह से इनके झगड़े बढ़ते चले गए. देयर वॉज वॉयलेंस बट ऑल द सिचुएशंस वर हैंडल्ड ओनली बाय व्लादिमीर लेनिन. इन दिस वे पावर जो थी वो किसके हाथ में चली गई? लेनिन एंड क्रेंसकी गवर्नमेंट फेल. क्रेंसकी फेल हो गया, लेनिन के हाथ में पावर चली गई. लेनिन बिकेम द लीडर ऑफ रशिया. अब लेनिन आ गया पावर में. तो लेनिन ने आते ही क्या किया बताओ? अक्टूबर चेंजेस या फिर इंपैक्ट ऑफ रेवोल्यूशन ऑफ 1917 अक्टूबर या फिर रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस्ड बाय बोल्शेविक्स. आंसर इज सेम. अक्टूबर चेंजेस रिफॉर्म्स एक ही बात है, पता है ना? तो अब कौन कौन से रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस किए? ही टुक रशिया आउट ऑफ द फर्स्ट, ही नेशनलाइज द बैंक्स, ही रीडिस्ट्रीब्यूटेड लैंड अमंग. पहले तो उसके तीनों प्रोमिसेस के बारे में बताओ. लैंड बिकेम द प्रॉपर्टी ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट. Under Bolsheviks, land became the property of the state government. Russia became one party state that was Bolshevik. Russia became one party state that was Bolshevik and other parties were banned. उसने बाकी parties क्या कर दी? Ban कर दी. तो इस वजह से लेनिन ने तो सारे अपने promises पूरे किए. उसने जो जो उसने कहा था वो सब पूरा किया. तो लेनिन तो अपने आप popular होएगा. नेक्स्ट, अब लेनिन की डेथ हुई तो कौन आया पावर में? स्टालिन. स्टालिन बिकेम बोल्शेविक लीडर. स्टालिन क्या कौन सा सिस्टम लेके आया? कलेक्टिवाइजेशन और स्टालिनिज्म. स्टालिनिज्म सिस्टम क्या सक्सेसफुल हुआ था रशिया में? नो, बिकॉज देयर वाज नो प्रोग्रेस इन एग्रीकल्चरल फील्ड. तो ये सिस्टम फेल ही हुआ था. वैसे भी स्टालिन फोर्स करता होता था रशियंस को टू फॉलो दिस सिस्टम. वो कहीं ना कहीं क्रूअल था इस बात को लेके. लोगों को स्ट्रिक्ट पनिशमेंट देता था टू फॉलो स्टालिनिज्म. कहीं ना कहीं रॉबस्पियर से मैच होता था वो. नो डाउट इतनी क्रुअल्टी से पनिशमेंट नहीं देता था वो, तो सीधा ही कहाँ भेजता था? गुलेडन. ऐसे काम स्टालिन ने नहीं किए, बट स्टालिन ने लोगों को फोर्स किया कि वो क्या फॉलो करें? कलेक्टिवाइजेशन. बट स्टालिन से कहीं ना कहीं कौन नाराज होते चले गए? कुलक्स. क्योंकि इसने किसको रिमूव किया? किसकी पावर्स छीनी? तो कुलक्स किसको कहा गया?
वेरी रिच पीजेंट्स को कहा गया कुलक्स, तो स्टालिन रिमूव्ड कुलक्स, इसने कुलक्स की पावर्स छीनी। एंड ही इंट्रोड्यूस्ड कोलखोज, क्या इंट्रोड्यूस कर दिए, कलेक्टिव फील्ड वेयर पीपल वर्कड टुगेदर, इसने ऐसे वाले फील्ड्स इंट्रोड्यूस कर दिया कि कलेक्टिव फील्ड इंट्रोड्यूस कर दो, लोग मिलके काम करेंगे। लैंड जो है वो सबके लिए उसने कर दी, सबके लिए सब में डिवाइड कर दी। तो ऐसे वाले काम अगर वो करेगा तो इसके एनिमी कौन बनते जाएंगे, कुलक्स ना। तो कहीं ना कहीं ये लोग स्टालिन के अगेंस्ट हुए। तो स्टालिन का ये सिस्टम रशिया में फेल गया, कौन सा सिस्टम, कलेक्टिवाइजेशन, बिकॉज कलेक्टिवाइजेशन में कोई भी प्रोग्रेस किस फील्ड में नहीं हुई, एग्रीकल्चरल फील्ड में देयर वाज नो प्रोग्रेस, सो दिस सिस्टम वाज टोटली फेल्ड, स्टालिनिज्म फेल ही हुआ। अब रशिया में सिविल वार भी हुई, किस किस में हुई, बोल्शेविक्स एंड नॉन बोल्शेविक्स, बोल्शेविक्स एंड नॉन बोल्शेविक्स मींस ये जो कुलक्स वगैरह थे इनमें, क्योंकि इनकी क्या चली गई थी, लैंड, इनकी लैंड किस में बट रही थी, दिस वाज नॉट टॉलरेटेड बाय द रिच लैंडलॉर्ड्स, क्योंकि इनकी लैंड किस में बट रही थी, एंड दिस वाज नॉट टॉलरेटेड बाय देम। तो इस वे से आप बताओगे इनमें क्लैशेस हुए। नॉन रशियंस की इनकी हेल्प किसने की, बोल्शेविक्स की, नॉन रशियंस, क्योंकि इन्होंने उनको क्या दिए थे, राइट्स, किसने दिए थे, लेनिन ने, जो कि क्रेंस्की ने नहीं दिए थे, इन्होंने उनको राइट्स दिए थे, दैट्स व्हाई नॉन रशियंस ने इनकी हेल्प की। वेयर एज आप बताओ नॉन बोल्शेविक्स की हेल्प किन्होंने की थी, अदर कंट्रीज, कौन सी कंट्रीज, यूएसए, यूके, फ्रांस, बिकॉज दीज कंट्रीज वर अगेंस्ट सोशलिज्म दैट वाज स्प्रेडिंग इन रशिया। ये कंट्रीज नहीं चाहती थी कि रशिया में जो सोशलिज्म आया वो कल को हमारी कंट्रीज में भी आए और हमारे यहाँ पे भी वर्कर्स प्रोटेस्ट पे जाएं। तो ये कंट्रीज कहीं ना कहीं सोशलिज्म की फेवर में नहीं थी, इसलिए तो उन्होंने इनकी हेल्प की। बट कौन जीता इसमें सिविल वार, कौन विनर थे, बोल्शेविक्स, बोल्शेविक्स वर द विनर। तो इस वजह से आपका सारा इम्पैक्ट ऑफ रशियन रेवोल्यूशन ऑन रशिया, इम्पैक्ट ऑफ रशियन रेवोल्यूशन ऑन रशिया, ऑन द वर्ल्ड, डिफाइन बोल्शेविक्स, व्हाट डू यू नो अबाउट मेंशेविक्स, ये सब आपको आ सकते हैं। तो इस वजह से आप इनको लर्न करोगे।